अरे बेटा नहा लिए क्या? 1 घंटे हो गए नहाए। हाँ तो अभी कुछ खाना मत। क्यों, क्या हो गया? दादी मायके चली गई है ना, अब मंदिर में पूजा तुम ही कर दो ना। ठीक है। इस दिल की बातों में जो आते हैं वो भी दीवाने हो जाते हैं। मम्मी हो गया रेडी? हाँ बस चल। हम बना लेते हैं। ढूंढ लेते हैं रास्ते मगर खो जाते हैं। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। सूरत से